स्मार्टफोन जियो फ़ोन के नाम से जो जाना जाता है। तो हम लोग साथ में मिलकर डिसाइड करेंगे फ़ोन कैसा है और फीचर्स पहले देख लेंगे, फिर लास्ट में डिसाइड करेंगे कि फ़ोन कैसा है। तो सबसे पहले कैलकुलेटर से आप इजीली कुछ भी कैलकुलेट कर सकते हो। नेक्स्ट आइटम जो है वीडियो मीन सबसे इंपॉर्टेंट कैमरा क्वालिटी अगर अच्छी होगी आपकी तो वीडियो बहुत अच्छी बनेगी। लेकिन अगर 1500 में कैमरा क्वालिटी जियो ने बहुत अच्छा दिया है और आपको फ्रंट कैमरा का भी यूज़ करने के लिए दिया है। आगे सेटिंग में बात हो रही थी हॉटस्पॉट देगा कि नहीं, जियो हॉटस्पॉट देगा कि नहीं, सब बोल रहे थे हॉटस्पॉट देगा कि नहीं देगा, प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन यहाँ पे जियो ने हॉटस्पॉट नहीं दिया है, एज ए नॉर्मल सेटिंग दी है, हिस्ट्री सॉफ्टवेयर और, लेकिन बट हॉटस्पॉट नहीं दिया है यहाँ पे, जो सबको नहीं चाहिए होता है हॉटस्पॉट वो नहीं दिया है। ओके, आगे बढ़ते हैं माई जियो ऐप है। जियो फोन में माई जियो ऑलरेडी इंस्टॉल रहेगा, आप उसमें जियो टीवी, जियो सिनेमा, म्यूज़िक, कुछ भी जियो म्यूज़िक आप यूज़ कर पाएंगे। ओके, या तो फिर अलग से आप डाउनलोड कर सकते हैं जियो सिनेमा जियो टीवी के लिए। ओके, तो एज ए नॉर्मली मीन्स वीडियो में अनबॉक्सिंग में होता क्या है, पहले फ़ोन को ऑन किया जाता है फिर उसका रिव्यू दिया जाता है। लेकिन हमारे वीडियो में पहले रिव्यू फिर ऑफ करूँगा मैं फ़ोन को और फिर ऑन करके आपको बताता हूँ। चलिए तो फ़ोन को ऑफ कर देते हैं फिर रीस्टार्ट करेंगे। ओके, चलिए फ़ोन को ऑफ कर दिया था मैंने, अभी स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हो जियो फ़ोन है। ओके, जियो फ़ोन, जियो डिजिटल लाइफ। दिखने में काफ़ी अच्छा है, काफ़ी पहले के हैंडसेट की तरह है। लोगों को काफ़ी आकर्षित करता है बिकॉज जो ओल्ड टाइप के लोग होते हैं वो ऐसे ही फ़ोन यूज़ करना चाहते हैं। ओके, चलिए हम बात कर लेते हैं और थोड़े बहुत फीचर्स के बारे में। ब्राउज़र भी है, आप अलग से यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। उसके बाद से वीडियो वॉइस रिकॉर्डर भी है, जियो टीवी जियो सिनेमा के बारे में हमने तो बात की पहले। कॉल डायल भी है जो इजीली आपको मिल जाएगा। और पुराने फ़ोनों में होता था क्या, पहले कॉल डायल अलग से डायल कॉल अलग से आता था, मिस कॉल अलग से निकालना पड़ता था। लेकिन यहाँ पर जियो ने सबको एक साथ करके दिया है, एक ऐप में आप फिर यूज़ कर सकते हो। काफ़ी क्रिएटिविटी लाया है जियो ने, तो आशा करता हूँ तो वीडियो मीन्स अच्छी लगी होगी और फ़ोन भी आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। आप सभी लोग बुक भी कर दिया होगा। अभी तो बुकिंग बंद है लेकिन जल्दी से स्टार्ट होने वाली है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ। और